नाउ वी विल गो थ्रू द ऑस्कल्टेशन पार्ट। अब ऑस्कल्टेशन पार्ट के लिए व्हाट वी हैव टू रिमेंबर कि इसमें 4 एरियाज होती है जहाँ पे वी हैव टू लिसन। ठीक है, कौन कौन सी 4 एरिया होती है? पहला ये चीज़ होता है कि दिस इज योर फिफ्थ इंटरकॉस्टल स्पेस। तो फिफ्थ इंटरकॉस्टल स्पेस पे जो एपेक्स बीट वाला एरिया होता है, दिस इज योर माइट्रल वाल्व। ठीक है, दिस इज योर माइट्रल एरिया। ओके, तो दिस वन इज योर माइट्रल एरिया जहाँ पे एपेक्स बीट है। देन फिफ्थ इंटरकॉस्टल स्पेस के ऊपर जब आप यहाँ पे फोर्थ इंटरकॉस्टल स्पेस पे आओगे तो इसके ऊपर जो है दिस इज योर ट्राइकस्पिड एरिया। ओके, तो माइट्रल एरिया एंड ट्राइकस्पिड एरिया। ओके, दिस ये 2 चीज़ याद हो गया। जो पार्ट बचा, 2 एरिया बचा, दैट इज योर एओर्टिक एरिया एंड द पल्मोनरी एरिया। दीज एरियाज कहाँ होता है? जो मैन्युवरस टर्ना होता है, इसके अगर आप इसके जस्ट आप ट्रेस करोगे तो सेकंड रिब होता है, उसके नीचे सेकंड इंटरकॉस्टल स्पेस होता है। ठीक है, तो सेकंड इंटरकॉस्टल स्पेस अगर इफ यू गो थ्रू द राइट साइड, दिस इज योर दिस विल बी योर एओर्टिक एरिया एंड यहाँ पे अगर आप जाओगे ये लेफ्ट साइड जाओगे तो दिस विल बी योर पल्मोनरी एरिया। ठीक है, तो राइट साइड इज द एओर्टिक एरिया एंड लेफ्ट साइड इज पल्मोनरी एरिया, सेकंड इंटरकॉस्टल स्पेस। फिर ये थर्ड रिब थर्ड इंटरकॉस्टल स्पेस, फोर्थ रिब फोर्थ इंटरकॉस्टल स्पेस, फिफ्थ रिब फिफ्थ इंटरकॉस्टल स्पेस। फिफ्थ इंटरकॉस्टल स्पेस पे हियर यू हैव द माइट्रल एरिया एंड फोर्थ इंटरकॉस्टल स्पेस पे यू हैव द ट्राइकस्पिड एरिया। ठीक है, तो 3 एरियाज लेफ्ट में रहते हैं, 1 एरिया राइट में होता है। ऑलवेज रिमेंबर दिस। नाउ द एक्सटर्नल कैन आस्क यू वन क्वेश्चन कि आप एक बात बताओ कि ये जो एरिया है ऐसा वाई आर वी लिसनिंग टू दिस एरिया? वाल्व जो होता है वो तो ये तरफ होता है, लेकिन एरिया उसके ये तरफ क्यों है? यू नो लाइक अगर एओर्टिक अगर आप इसका देखते हो पल्मोनरी एंड एओर्टिक एरिया वो ये तरफ है, हालांकि उसके वाल्व तो ये तरफ होते हैं, तो वाई आर वी लिसनिंग टू दिस एरियाज? ओके, तो इसका आंसर यही है कि जो कंडक्शन होता है, कंडक्शन ऑफ द हार्ट साउंड होता है, ये इंटरकॉस्टल स्पेस पे आपको मच बेटर यू विल बी फीलिंग दिस कंडक्शन ऑफ द हार्ट साउंड। ठीक है, देन द एक्चुअल एरिया ऑफ द वाल्व। ओके, और इसीलिए हम लोग को सबसे ज़्यादा लाउडनेस एंड क्लैरिटी मिलता है ये सब एरियाज में एज कम्पेयर टू दैट एरिया जहाँ पे वाल्व का वो होता है। ठीक है, ओरिजिन होता है। सो कंडक्शन ऑफ द हार्ट साउंड एंड लाउडनेस एंड क्लैरिटी हमें बहुत ज़्यादा क्लियर मिलती है इन दीज एरियाज। दैट इज द मेन रीजन वाई वी आर गोइंग थ्रू दीज एरियाज। ओके, सो वी हैव डन दिस। इसमें कभी भी अगर आपको ऑस्कल्टेशन का मिलता है, जस्ट सबसे पहला स्टेप है कि मैन्युवराइज करना है को आपको ट्रेस करना है जहाँ पे आपको प्रोट्यूबरेंस मिलता है। अच्छा, ये सेकंड रिब है, फिर सेकंड इंटरकॉस्टल स्पेस, थर्ड रिब थर्ड इंटरकॉस्टल स्पेस, ऐसे आपको जाना है। पहले फिफ्थ, जैसे आप सेकंड रिब सेकंड इंटरकॉस्टल स्पेस रहेगा तो जो राइट साइड होगा वो आपका एओर्टिक होगा, लेफ्ट साइड जो होगा वो पल्मोनरी होगा। देन थर्ड में यू हैव दिस ट्राइकस्पिड एरिया एंड फिफ्थ रिब फिफ्थ इंटरकॉस्टल स्पेस। ये जो फिफ्थ इंटरकॉस्टल स्पेस पे जो रहेगा दैट एपेक्स बीट के पास यू हैव दिस माइट्रल एरिया। ठीक है, सो वी हैव डिस्कस दिस ऑस्कल्टेशन पार्ट। अब ऑस्कल्टेशन में आपको और भी क्वेश्चंस पूछा जाएगा। व्हाट आर द क्वेश्चंस व्हिच आर आस्क्ड? पहला क्वेश्चन ये पूछेगा कि आप बताओ कि ये जो हार्ट साउंड है, फर्स्ट हार्ट साउंड एंड सेकंड हार्ट साउंड, ये कहाँ कहाँ सुनाई देता है? तो ऑब्वियस सी बात है, फर्स्ट हार्ट साउंड एंड सेकंड हार्ट साउंड ये हर तरफ सुनाई देता है। बाय द वे, आई हैव नॉट ऑस्कल्टेटेड, मैं एक बार ऑस्कल्टेट करके एक बार बता देता हूँ। ठीक है, आई हैव जस्ट शोन यू द एरिया, अभी मैं एक बार ऑस्कल्टेट करके बताता हूँ। ठीक है, सो दिस इज माई माइट्रल एरिया है। ओके, तो माइट्रल एरिया में यहाँ पे यू विल बी गेटिंग योर फर्स्ट हार्ट साउंड। ओके, दिस इज द ट्राइकस्पिड एरिया, यहाँ पे फर्स्ट हार्ट साउंड ज़्यादा अच्छे से सुनाई देगा। दिस इज द पल्मोनरी एरिया, पल्मोनरी एरिया में यहाँ पे फर्स्ट हार्ट साउंड अच्छे से सुनाई देगा। दिस इज द एओर्टिक एरिया। ओके, यहाँ पे सॉरी पल्मोनरी में सेकंड हार्ट साउंड, एओर्टिक में भी सेकंड हार्ट साउंड। ठीक है, सो दीज आर द एरियाज विच आई एम ऑस्कल्टेटिंग। सो दीज एरियाज वी हैव डिस्कस्ड। नाउ अब ये पूछा जाएगा कि इन व्हाट एरियाज डू यू लिसन दिस हार्ट साउंड? मतलब हार्ट साउंड जो है वो फर्स्ट एंड सेकंड हार्ट साउंड जो है वो आपको सारे और सुनाई देगा। यू विल बी लिसनिंग दिस फर्स्ट एंड सेकंड हार्ट साउंड इन ऑल दिस एरिया, ऑल दिस रीजन्स। लेकिन जो सबसे ज़्यादा बेहतर हर्ड होता है दैट इज लाइक योर फर्स्ट हार्ट साउंड इज हर्ड ओवर द माइट्रल एंड द ट्राइकस्पिड एरिया। ओके, वेयर एज द सेकंड हार्ट साउंड इज हर्ड ओवर द पल्मोनरी एंड द एओर्टिक एरिया। ठीक है, ओके, सो आपको फर्स्ट हार्ट साउंड को कभी भी अगर ऑस्कल्टेट करना है तो हाउ विल यू कम टू नो दैट दिस इज योर फर्स्ट हार्ट साउंड? तो फर्स्ट हार्ट साउंड को आपको कैसे वो करना है? नंबर 1 इज कि जब भी व्हेनेवर यू आर लाइक ऑस्कल्टेटिंग दिस माइट्रल एरिया, आपने ये ऑस्कल्टेट किया बिलो द एंगल ऑफ मैंडिबल, यहाँ पे। ओके, बिलो द एंगल ऑफ मैंडिबल, यहाँ पे आपका कैरोटिड ये है, पल्स है, दैट यू हैव टू कोइंसाइड विद द फर्स्ट हार्ट साउंड। तो इनका जैसे हार्ट साउंड है, जैसे लब डब हो रहा है, दैट फर्स्ट हार्ट साउंड जो होता है, लब जो होता है, दैट शुड कोइंसाइड विद द पल्सेशन, दैट अ पल्स, कैरोटिड पल्स। ठीक है, जो फर्स्ट हार्ट साउंड है दैट शुड कोइंसाइड विद द कैरोटिड पल्स, तो उनका फर्स्ट हार्ट साउंड होता है। ठीक है, ओके, ठीक है, तो दिस इज हाउ आई आइडेंटिफाई द फर्स्ट हार्ट साउंड। ओके, अब ये इसमें और ज़्यादा इसने आपने तो डिस्टिंग्विश कर लिया बिटवीन फर्स्ट हार्ट साउंड एंड सेकंड हार्ट साउंड कि फर्स्ट हार्ट साउंड जो था वो कोइंसाइड कर रहा था कैरोटिड पल्स से। नाउ व्हाट आर द डिफरेंसेस बिटवीन द फर्स्ट हार्ट साउंड एंड सेकंड हार्ट साउंड? तो ऑलवेज रिमेंबर कि जो फर्स्ट हार्ट साउंड होता है
वो आपको माइट्रल एंड ट्राइकस्पिड एरिया में बहुत अच्छे से सुनाई देता है। सेकंड हार्ट साउंड जो होता है वो पल्मोनरी एंड एओर्टिक एरिया में अच्छे से सुनाई देता है। द सेकंड थिंग इज दैट दिस फर्स्ट हार्ट साउंड इज प्रोड्यूस ड्यू टू द क्लोजर ऑफ एबी वाल्व, एंड जो सेकंड हार्ट साउंड होता है दैट इज प्रोड्यूस ड्यू टू द क्लोजर ऑफ सेमिलुनर वाल्व। फिर कैरेक्टरिस्टिक कैसा होता है, फर्स्ट हार्ट साउंड का जो कैरेक्टरिस्टिक है दैट इज डल, प्रोलॉन्ग्ड एंड लो पिच्ड, whereas द सेकंड हार्ट साउंड का जो कैरेक्टरिस्टिक है दैट इज शार्प, शॉर्ट ड्यूरेशन एंड हाई पिच्ड। एंड जो साउंड रहता है इसका जो फर्स्ट हार्ट साउंड का दैट इज डब, एंड सेकंड हार्ट साउंड का जो साउंड होता है दैट सॉरी फर्स्ट हार्ट साउंड का जो साउंड होता है दैट इज लब, एंड सेकंड हार्ट साउंड का जो साउंड होता है दैट इज डब। ओके, अपार्ट फ्रॉम दिस ये तो फर्स्ट एंड सेकंड हार्ट साउंड है, देयर इज आल्सो कॉल्ड एज द थर्ड एंड द फोर्थ हार्ट साउंड। ओके, जो थर्ड हार्ट साउंड एंड फोर्थ हार्ट साउंड होता है ये नॉर्मली हमको नहीं सुनाई देता है, इसको हम लोग फोनोकार्डियोग्राफी में हम लोग सुन सकते हैं। ये जो थर्ड हार्ट साउंड जो होता है दैट इज प्रोड्यूस्ड ड्यू टू द वाइब्रेशंस ऑफ द वेंट्रिकुलर वॉल, vibrations of the ventricular wall, and what happens that there is inrush of blood which causes inrush of blood, जिसकी वजह से there is a rapid filling phase of the diastole during that phase, you know, उसमें आपको जो vibrations feel होते हैं that is your third heart sound. And fourth heart sound कौन सा होता है, ये जो होता है ये last rapid filling phase में होता है, okay, due to this aortic systolic phase.